अस्सलामुअलैकुम गाइस। तो क्या हाल चाल है आप लोगों का, कैसे हैं आप, ठीक हैं? तो गाइस ये पबजी की फ़र्स्ट वीडियो थी मेरी जो मैंने ये अपलोड की है। तो गाइस आगे भी आपको बहुत ही अच्छे गेम प्ले नज़र आने को मिलेंगे। तो गाइस इसमें मैं हूँ, मेरे साथ चिंचा है और अदनान है। तो गाइस बहुत ही मज़े मज़े की फ़ाइट होंगी, आपने लाजमी देखनी है वीडियो। आपका दिल गार्डन गार्डन हो जाएगा। और बाकी इंशाल्लाह ऐसे ही आप लोगों के लिए गेम प्ले लेके आता रहूँगा। और क्या कह रहा था मैं भूल गया। मैं कह रहा था कि मैं चलता हूँ, नेक्स्ट वीडियो में आपसे मिलूँगा। अभी के लिए दे मुझे इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।
I got supplies. Victory belongs to us.